गाइस, हैव यू हर्ड अबाउट द दिल्ली मॉल? ये सेंट्रल और वेस्ट दिल्ली का सबसे बड़ा रिटेल डेस्टिनेशन बन रहा है, और वो भी अंडर दिल्ली दुकान योजना। सबसे पहले इट्स इन पटेल नगर, पूसा रोड, मतलब लोकेशन एकदम प्राइम। और यहाँ मिलेगा सब कुछ, रिटेल, शोरूम्स, फूड जोन्स, एंटरटेनमेंट और इवन अ 9 स्क्रीन मल्टीप्लेक्स। बेस्ट पार्ट, ये प्रोजेक्ट है DDA के साथ PPP मॉडल पे और पूरा RERA अप्रूव्ड, सो इट्स सेफ, सिक्योर एंड ट्रस्टवर्दी। प्लस सराउंडेड बाय रेजिडेंशियल और कमर्शियल हब्स, मतलब गारंटेड फुटफॉल फॉर बिजनेस। सोच क्या रहे हो, अपना स्टोर या शोरूम अब बनाओ प्रीमियम एड्रेस पे।